अभी मार्केट में इंटर हुए पड़े हैं और देख रहे हैं पीसी। तो पीसी अपना रेडी हो चुका है। ये रहा पीसी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। यार आज ना मेरे लिए बड़ा एक खुशी का या मज़े का दिन है। मैं आज जा रहा हूँ अपना गेमिंग पीसी बनवाने के लिए। मैंने प्लान पहले किया था कि लैपटॉप लूंगा या मैकबुक, विंडो लैपटॉप या मैकबुक, लेकिन वो मेरे बजट से थोड़ा सा आउट हो रहे थे। अब जो मेरा बजट उसमें आ रहा था, मैकबुक आ रही थी M1 M2, लेकिन वो मैं लेना चाह नहीं रहा था। मैं चाह रहा था इससे ऊपर हाई पे जाऊँ। तो अब मेरा प्लान बना कि मैं गेमिंग पीसी बनवा लूँ, ज़्यादा बेस्ट। उस पर वीडियो एडिटिंग करने का मज़ा भी आएगा, सब कुछ ओके होगा। और ये ख्वाहिश मेरी बहुत साल पहले से ही है कि मैं पीसी बनवाऊँ। बड़ा ट्राई कर रहा था, बनवाऊँगा बनवाऊँगा, हमेशा भी रुक जाता था, लैपटॉप ही यूज़ कर रहा था। तो फाइनली आज वो दिन आ गया कि मैं अपना खुद का पीसी बनवाने जा रहा हूँ। बस अभी निकलते हैं मार्केट के लिए और देखते हैं कि मेरे बजट में किस हिसाब का कौन सा पीसी बनता है। वैसे मैंने इस पर बहुत ज़्यादा सर्च की है। एक हफ्ता तो इस पर सर्च ही करने पे लगा दिए। तो आज जाकर फिर देखते हैं कि वो हमें वो चीज़ें मिलती हैं कि नहीं यहाँ से। तो हम लैपटॉप मार्केट पहुँच गए हैं। अभी यहाँ पे विज़िट करते हैं कि शॉप पहले विज़िट करेंगे। पहले हमारे वैसे एक है जहाँ पे हम पहले विज़िट करके गए थे, उससे पहले हम सोच रहे हैं कि पहले और शॉप्स विज़िट करें, उसके बाद फिर इस शॉप पे आएंगे। और ये सारी लाइन के अंदर लैपटॉप और कंप्यूटर की मार्केट ही है। यहाँ पे ना कंप्यूटर के लिए ना थोड़े से कम ऑप्शन है, वरना लैपटॉप ज़्यादातर मार्केट है इधर पे। 5600 का प्रोसेसर आपको इसमें मिल जाएगा तकरीबन 30 लाख। अभी मार्केट में इंटर हुए पड़े हैं और देख रहे हैं पीसी। कार्ड का बस कंफर्म, मेरा कार्ड कंफर्म करके फिर आगे करते हैं। यार अभी मार्केट में घूम रहे हैं, रेट शेट ले रहे हैं सब शॉप से, और जो चीज़ें हमें रिक्वायर है वो ढूंढ रहे हैं कि मिलती हैं। तो दोस्तों पीसी हमने डन कर लिया है, उसके अंदर जो स्पेसिफिकेशन लगानी सब कुछ, बस अभी शॉप पे दोबारा जा रहे हैं और बनवाने लगे हैं पीसी। अभी हम बना रहे पीसी ARTEX से। फाइनली दोस्तों पीसी अपना रेडी हो चुका है। ये रहा पीसी। ग्राफिक कार्ड के अंदर लाइटें चल रही हैं, स्पार्क, और इसके अंदर जो रैम है उसके अंदर भी लाइटें चल रही हैं। और जो ये है ना, क्या कहते हैं, केसिंग है, इसके अंदर 3 फैन लगे हुए हैं। कूलर के साथ एक फ़ैन है, ग्राफिक कार्ड के साथ 3 फैन है, और RGB लाइट सबके अंदर लगी हुई है। और ये है LCD, अरे ये है सैमसंग की 2K 75 हर्ट्स रिफ्रेश रेट के साथ। और इसके अंदर जो स्पेसिफिकेशन लगाई है मैंने, वो है 512 GB SSD है, 1 TB सिंपल हार्ड लगी हुई है, 8 GB ग्राफिक कार्ड है AMD का RX 5700, और उसके अलावा 16 GB रैम है, जो जिसकी स्पीड है 3600 MT। और AMD का मैंने प्रोसेसर लगाया है, Ryzen 5 का है 5600, 6 कोर प्रोसेसर के साथ। और ये कीबोर्ड है। कीबोर्ड मैंने लिया मोटर स्पीड का, मैकेनिकल कीबोर्ड है। उसके अलावा हेडफोन मैंने लिए थे, अभी गुजारे के लिए लिए जी टॉप की के। इसके अंदर वाईफाई तो नहीं आता ना, तो वाईफाई के लिए मैंने TP लिंक लिया हुआ है, इसकी अच्छी स्पीड आ रही है। और जो मैंने प्रोसेसर जो इसके अंदर यूज़ किया वो है गीगाबाइट का B550M। इसके अलावा एगो का, क्या कहते हैं, पावर सप्लाई लगी हुई है CK650 वाट की। और जो मैंने कूलर यूज़ किया है वो 100 का यूज़ किया हुआ है। और ये इसकी लुक है, मतलब अब इससे RGB लाइट लगी है, आप लाइट इधर से भी चेंज कर सकते हो, अंदर क्या कहते हैं सॉफ्टवेयर किया उससे भी चेंज कर सकते हो। और जो कीबोर्ड है उसका बड़ा मज़ा आता है। कीबोर्ड के क्या कहते हैं, मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो इसके कीज़ चेंज भी कर सकते हो, कोई भी लगा सकते हो आप इसके अंदर कीज़। माउस मैंने अभी तक वो यूज़ कर रहा हूँ, पुराना है, फोरटेक का है। ये मेरा अच्छा चल रहा था इसलिए अभी इसको यूज़ कर रहा हूँ। आगे गेमिंग माउस भी लूँगा, और ये दीवार पे डेकोरेशन के लिए और चीज़ें भी लूँगा। और मेरे पास एक अभी 2 TB की हार्ड पड़ी है, ये भी मैं यूज़ करूँगा इसके अंदर, ताकि इसकी स्पेस बढ़ा सकूँ।
क्योंकि मैंने तो बेसिक यूज़ करना है ना वीडियो एडिटिंग के लिए, तो इसके लिए जितनी स्पेस होगी उतना बेस्ट होगा। यार लोग ज़रा प्रेफर करते हैं इनवीडिया के ग्राफिक कार्ड को। हमने पहले इनवीडिया चेक किया था, इनवीडिया का हमारे रेंज में जो आ रहा था वो 2060 था, और जबकि ये AMD का जो था वो मिल रहा था 5700। तो हमने सर्च किया इस पे, मतलब एक दिन पूरा सर्च किया, नेट पे यूट्यूब पे सर्च किया, चैट जीपीटी देखा और वैसे सर्चिंग की इसके, मतलब कि इसको प्रॉपर बराबर में रखे जो होते हैं ना इनके टेस्ट होते हैं वो करवाए। तो AMD का जो प्रोसेसर है ना 2060 से ऊपर है, 20-60% ऊपर है। तो अब सीन ये है कि इनवीडिया का जो ग्राफिक कार्ड था वो 2060 था, और जो AMD का ग्राफिक कार्ड था 5700 जो कंपैरिजन कर रहे थे लोग ज़्यादातर, और 3060 के साथ कर रहे थे, और इनकी स्पीड इक्वल आ रही थी तकरीबन। मतलब कि 3060 तकरीबन कोई 20-30 हज़ार रुपये प्राइस ऊपर आता है 2060 से। तो इसलिए हमने पूरा प्रॉपर इसको सर्च करने के बाद AMD लगवाया, वरना लोग ज़्यादातर प्रेफर करते हैं इनवीडिया के ग्राफिक्स कार्ड को। और ये ग्राफिक कार्ड इस रेंज में तो आते ही यूज़ में। अब इनवीडिया के जो ग्राफिक कार्ड थे वो उसकी हालत थोड़ी सी ना अच्छी नहीं मिल रही थी यहाँ से। हमने डिफरेंट शॉप्स विजिट की, सब कुछ किया, लेकिन वो हाले वाला नहीं मिल रहा था। इन दोनों की प्राइस में 1000-1500 का फ़र्क था, और जो AMD का ग्राफिक कार्ड था वो हमें बहुत ज़्यादा अच्छी हालत में मिल गया। तो एक शॉप पे पड़ा था, हमने वो उससे अवेल कर लिया, और उस पे मैंने रात बैठ के वर्क भी किया है। बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहा है।